लग रहा है। 3, 2, 1. बहुत भारी हो रहा है, थैंकफुली इससे मेरा कुछ हो जाए। इतनी गर्मी में आलू पराठे बनाए हैं। उसके बाद ये हो गया गाइस। मैं इस साल भी कहीं मेरी नौकरी नहीं लगी तो मैं बेरोजगार फिर से रह जाऊंगी। सो गाइस, मेरी तबीयत खराब हो चुकी है और शक्ल ही से देखो, ये सूजा हुआ मोमो लग रही Oh हूँ। my god. सो ज्यादा कुछ चिंता वाली बात नहीं है। मेरे को वो सर्दी जुकाम थोड़ा सा यहाँ पे कफ वफ हो रहा है क्योंकि अभी भी कफ सिरप पी के बस अब सो ही जाऊंगी क्योंकि मेरे से हो नहीं रहा है। ठीक है, तो अभी सर भी चढ़ गया है क्योंकि पता है ना, सर्दी होता है तो सर भी पकड़ लेता है। सो अब हम जाते हैं, तो हम जाते हैं। सो गाइस, ये है मेरा कफ सिरप। लग रहा है अनार का जूस ना, नहीं खून लग रहा है। ठीक है, 1 2 3। ये खराब नहीं है, मतलब कुछ तीखा तीता वीता नहीं है, तो बहुत मीठा है, तो मेरे लिए तो खराब ही है। 3, 2, 1. बुर्रा। ये मीठा क्यों रहता है? इससे अच्छा बिटर दे देता मुझे। चेरी है ना? मेरी माँ बोली इसकी दवाई का नाम पता है क्या है? चेरी कफ। हाँ, तो मेरा पानी यही है। मम्मी बोलती ग्लास में लेना चाहिए, एक ही बात है। आऊंगी ऊपर, मेरा सर पकड़ा हुआ है। मम्मी बोल रही है तेल लगाने को, पर मैं तेल नहीं लगाऊंगी, विक्स लगाऊंगी। तो क्योंकि तेल लगाऊंगी तो फिर मेरे बाल धोने पड़ेंगे। मैंने उसी दिन धोए थे, वैसे ऑलरेडी ये तेल ही हो गया है विक्स विक्स से, लेकिन फिर भी अभी मेरे को विक्स लगाना। हिम गंगे प्लीज, अपनी तेल, अपने जड़ी बूटी औषधि वाले तेल अपने पास रखो। और मेरे पास अभी एनर्जी भी नहीं है कि मैं मम्मी से आर्ग्यूमेंट कर सकूं। तो अब हम लोग सोते हैं, थोड़ा सा बच गया है। ओहो, आंखों में विक्स आ रहा है, तो मैं अब सोने जा रही हूँ। गुड नाइट गाइस, और मेरे लिए थोड़ी दुआ कर देना। गाइस, मेरा सर बहुत भारी हो रहा है और अभी 12 बज गए हैं। बगल में मम्मी सो रही है, मैं उठाना नहीं चाहती। तो मेरे पास एक ही उपाय है सर दर्द का। तो ये जब भी मैं नॉट बांधती हूँ मेरा सर सही हो जाता है। सो थैंकफुली इससे मेरा कुछ हो जाए। मैं जा रही सोने, ठीक है, बाय। एंड आई होप अब कल ही मिलूँ आपसे। गुड मॉर्निंग गाइस, फाइनली मैं बहुत दिक्कतों से सोई हूँ रात में, क्योंकि मुझे बार बार उठना पड़ रहा था बिकॉज यू नो बहुत सारा मेरे को बार बार वॉश बेसिन के पास जाना पड़ रहा था, कॉफिंग। एंड फाइनली मैं ठीक हूँ और अभी चाय पी रही हूँ, ठीक है। सो मम्मी ने मुझे चाय बिस्किट दिया है। अपने वेब सीरीज देखूंगी मैं, कुछ मतलब कुछ स्मूथिंग गाना सुनूंगी और थोड़ा सा मूड अच्छा करूंगी। मैं क्या बोलूँ आपसे, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मेरा अभी वो एनर्जी वापस नहीं आ रहा है। और हाँ, मुझे आज पढ़ना भी है। आज मुझे एनी हाउ करना है बिकॉज मेरे एग्जाम्स आने वाले हैं, नज़दीक है। सो जस्ट हैव टू। हल्का हल्का यहाँ पे इस साइड पे दर्द हो रहा है। पानी सर पे जो डाल के नहाया है ना, मस्त रिलैक्सेशन मिल रहा है। और इन सब बीमारी में मेरी मम्मी बहुत अच्छी है।
और बहुत सपोर्ट करती है। पता है उसने मेरे लिए आलू के पराठे बनाए हैं, जस्ट बिकॉज क्योंकि मेरा जीभ कुछ भी टेस्ट नहीं कर पा रहा है, तो उसने मेरे को चटकारा देने के लिए इतनी गर्मी में आलू पराठे बनाए हैं, जस्ट बिकॉज मुझे थोड़ा सा टेस्ट अच्छा लगे। बन रहा है। हाँ तो बन रहा है। प्यारी है ओ माँ। एक माँ का प्यार ही सच्चा होता है, बाकी सारे प्यार जानू स्वीटी क्यूटू सब चले जाएंगे। मेरी आवाज ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई माइक्रोफोन है। बहुत कुछ करना है मुझे, कहीं मैं इस साल भी अनएम्प्लॉयड ही नहीं रहूं, यही सबसे बड़ा डर है। इतने सारे चैलेंजेस आ रहे हैं ना मेरे साथ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। जब से मैंने बोला था डिजिटल डिटॉक्स और ये सब करूंगी, पता नहीं क्या हो गया। इस बार मुझे पीरियड्स भी जबरदस्त आया है, इस बार थकान वाला एकदम, क्रैम्प्स, पाँव दर्द कर रहा है, कमर दर्द कर रही है। और जैसे ही वो खत्म हुआ, मुझे लगा कि चलो अब बैक इन बिजनेस, गर्दा मचा देंगे। उसके बाद ये हो गया। गाइस मैं इस साल भी कहीं मेरी नौकरी नहीं लगी तो मैं बेरोजगार फिर से रह जाऊंगी। और मुझे लग रहा है कि क्योंकि इतना हाईली कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ना, और पता है कितने दिन बचे हैं, मात्र 65 डेज बचे हैं। और अभी तक मेरा ये अच्छे से ठीक नहीं हुआ है, मतलब पहले से राहत है लेकिन अभी अच्छे से नहीं हुआ है। और सिरप पीने के बाद तो मैं नशे में हो जाती हूँ, अभी जोक मारने का भी मन नहीं कर रहा है। चलो कोई नहीं, इन सब चीजों में एक ही चीज अच्छी है, आलू के पराठे। देखो मेरे शानदार मम्मी के आलू के पराठे, चांदनी चौक के पराठे गली वाली से कम नहीं है, मस्त। Freak show. Max, I don't think that bearded lady earlier was doing it on purpose. It's more of a menopause thing. You can't afford a cupcake. You can't even afford 2 wheels. टेस्ट पता चल रहा है ना, बाकी सारी चीजों का तो टेस्ट ही नहीं पता चल रहा है। Huh? Roses are red, violets are blue. Get a job. And another wheel. About us kitchen nightmares? Okay, Max, let's get to it. तो गाइस मैं फिर से विक्स लगा रही हूँ, सेम प्रोसेस एवरी डे। यहाँ पे मेरे थोड़ा सा कुछ लगता है कि इन्फेक्शन है कि क्या है, पता नहीं क्या है। यहीं पे थोड़ा सा मुझे लगता है, पर दर्द नहीं है, शुरू शुरू में तो दर्द था, अब ठीक है। और अब जैसे ही ये लगाती हूँ ना, तो मुझे थोड़ा सा पर होने लगता है, ठीक है। और ऐसे महीने में कौन बीमार पड़ता है यार, गर्मी में मेरे को सर्दी हुई है, मेरे को ठंड में भी कभी मतलब बीमार नहीं पड़ती, और गर्मी में पड़ रही हूँ, वाह क्या बात। पूरे ठंड में मैंने जिमिंग की है, ट्रेडमिल पे भागा है, और यहाँ गर्मी में लेट रही हूँ। इनफैक्ट मुझे गर्मी इसीलिए पसंद है कि गर्मी में मूवमेंट इजी होता है, ठंड में तो आप कंबल में रहते हो। हेट बीइंग सिक, आई जस्ट हेट बीइंग। 2 दिन से तो हालत खराब थी, और अभी एक दिन थोड़ा सा ठीक हुआ है, तो अब मैंने सोचा कि यार नहीं यार, इस चीज को भी डॉक्यूमेंट करो, क्योंकि एक्चुअली यही तो स्ट्रगल है ना। और कभी देखूंगी तो मुझे लगेगा कि वाह, मतलब मैं ये नहीं बोल रही कि बहुत बड़ी चीज हो रही है मेरे को, बट अभी जिस समय पे ये हो रही है वो गलत है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। खाना आई जस्ट होप कि मैं तब तक बहुत अच्छी हो रही हूँ। जस्ट प्रे एंड विश मी गुड लक, बाय। I thought mama had promised me a mockingbird.